morning to all of you. Welcome you all in class 11 business studies. So as you know that in the last class we have started, first of all we have discussed about the introduction part of the business, so in which we have discussed that there are two part that we have to discuss, part A and part B. So total number of the chapters that we are going to discuss about the 10, chapter 10. So total number of chapters is 10. So in today's class, first of all, we are going to start with the chapter 1, that is nature and the purpose of the business. So let's get started. So first one is when we talk about chapter 1 and the part A, foundation of the business, the first is nature and the purpose of the business. कि जो भी business है उसका nature कैसा है, ठीक है. अभी ये नहीं नेचर में ये हम बात नहीं करते हैं कि नहीं उसका तो नेचर अच्छा है, उसका तो नेचर बुरा है, मतलब कैसे वो वर्क करता है, ठीक है. एंड वॉट आर द पर्पस ऑफ द बिजनेस, कि इफ़ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द बिजनेस सो वॉट वी विल सी, ओके. नेचर एंड द पर्पस ऑफ द बिजनेस की जब हम बात करते हैं तो हम यही देखते हैं कि उसका बिजनेस का पर्पस क्या है. इसमें हम लोग यही पढ़ने जा रहे हैं, हिस्ट्री ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स, इंट्रोडक्शन, मीनिंग एंड ह्यूमन एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, मीनिंग टाइप्स, डिफरेंस बिटवीन बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज वी विल डिस्कस, दैट इज मीनिंग एंड द टाइप्स. ओके, सो व्हाट आर द इकोनॉमिक एक्टिविटी, एज यू नो If you have completed or seen the economics video, we have discussed about the economic activities. So in the economic activities, any individual earns something. So whatever he do or she do, he or she will earn something. That activity is called the economic activity. So we will discuss what is the meaning and the types of the economic activity. Next, hum padhenge difference between the बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. बिजनेस प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट में क्या डिफरेंस है. नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है. इन द नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी देयर इज नो जनरेशन ऑफ द इनकम. इनकम का वहाँ पर कोई भी जनरेशन नहीं होता. इट इज़ ऑफ द फ्री ऑफ कॉस्ट, वेदर वी आर गोइंग इन द, इफ वी आर गोइंग टू द टेम्पल, इट इज़ इफ वी आर गोइंग फॉर आर ओन सेटिस्फेक्शन ना, वी आर नॉट फॉर गोइंग टू अर्न समथिंग. So that is called the non-economic activity. So meaning and the types हम पढ़ेंगे इसके. फिर पढ़ेंगे difference between the economic and the non-economic activity. Economic और non-economic activity में क्या difference है. Concept and the characteristics of the business. What is the concept and what is the meaning. And then we will discuss about the characteristics of the business. Objective of the business. Economic, social, individual. So these all are the objective. Next we will discuss the role of profit. What is the profit of the role in the any business. So you know very well it is the one of the most important. Only for profit any business can be run. Okay, without profit no business can be run. Next padhenge hum classification of business activities. So it is classified into the different activities like industry, commerce. In the industry we will discuss the meaning of the industry and the types of the industry, which is of the primary industry, secondary industry and the tertiary industry. Next we will discuss about the commerce. So commerce is divided into two, that is trade and the auxiliaries to trade. Okay, so in the trade we will discuss about the internal trade, external trade, wholesale trade and so on. We will discuss retail trade and in the auxiliaries to trade. So which is helpful while doing the trade, so banking, insurance, transportation, etc. So these all are the some topic that we are going to complete. So the introduction part, the chapter is divided into two sections. Section 1 deals with the history of trade and commerce in ancient India, and section 2 deals with the concept, nature and the purpose of the business. So first of all deal with the section 1, that is history of the trade and the commerce.
So India has in Himalayas in the north, bordered by water in south. India got connected to the adjoining foreign countries through the network of the roads related to leading to the Silk Route. So the maritime routes link the east and the west by sea and were used for trade of the spices known as the spice route. So ठीक है, क्या कह रहा है कि इंडिया क्या है, इंडिया इज द इंडिया हैज इन हिमालय, इंडिया में क्या है, हिमालय है इन द नॉर्थ में, बॉर्डर्ड बाई द वाटर इन द साउथ, साउथ में पूरे वाटर है, गॉट कनेक्टेड टू एडजॉइनिंग फॉरिन कंट्रीज थ्रू द नेटवर्क ऑफ द रोड लीडिंग टू द सिल्क रूट. तो इन सारे के थ्रू क्या है, इंडिया क्या है, कनेक्टेड है विद द इंटरनेशनल कंट्रीज और द फॉरिन कंट्रीज. सो द मैरीटाइम रूट्स लिंक द ईस्ट एंड द वेस्ट बाई द सी एंड वर यूज फॉर द ट्रेड ऑफ द spices known as spice route. ठीक है, so the progress of the domestic and the international trade in ancient India developed due to flow of the wealth through these routes. ओके, जो progress है इन domestic और international trade का ancient India में develop कैसे हुआ, due to flow of wealth का flow through these routes, in routes के through. So many trade centers and industrial belt also started. बहुत सारे ऐसे ट्रेड सेंटर्स, इंडस्ट्रियल बेल्ट भी क्या हुए, स्टार्ट हुई हैं. सो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैव शोन दैट ट्रेड एंड कॉमर्स वॉज द बेस ऑफ द इकोनॉमी ऑफ द एंशियंट इंडिया. ठीक है, और आर्कियोलॉजिकल एविडेंस कहते हैं कि ट्रेड एंड कॉमर्स क्या है, वो बेस है इकोनॉमिक ऑफ द एंशियंट इंडिया के. सो द ट्रेड वॉज मेनली कैरीड आउट बाई द वाटर एंड लैंड. तो जो भी ये ट्रेड है वो किसके थ्रू रन हो रहा है, वाटर और लैंड के थ्रू. सो द सिविलाइजेशन लाइक हरप्पा एंड मोहनजोदड़ो हैज इंस्टेब्लिश कमर्शियल कनेक्शन विद द मेसोपोटामिया एंड ट्रेडेड इन द गोल्ड, सिल्वर, कॉपर एंड द कलर्ड जेम स्टोन्स. ठीक है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस ये शो करता है दैट ट्रेड एंड कॉमर्स क्या है, वो बेस है किसी भी इकॉनमी का एंशियंट इंडिया. द ट्रेड वॉज मेनली कैरीड आउट बाई द वाटर एंड लैंड. जो ट्रेड है वो वाटर एंड लैंड के थ्रू रन होता है. सो द सिविलाइजेशन लाइक हड़प्पा एंड द मोहनजोदड़ो, जो सिविलाइजेशन है हड़प्पा मोहनजोदड़ो का, वो इंस्टेब्लिश हुआ है कमर्शियल कनेक्शन एक है किसके साथ, मेसोपोटामिया एंड ट्रेडेड इन गोल्ड, गोल्ड के साथ वो ट्रेड करता है, सिल्वर के साथ, कॉपर के साथ, कलर्ड जेम स्टोन एक्सेट्रा. सो द पीरियड वॉज मार्क्ड बाई द सब्सटैंशियल कमर्शियल एक्टिविटीज़ एंड द अर्बन डेवलपमेंट. जो भी पीरियड है वो मार्क कैसे हुआ है, कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ एंड द अर्बन डेवलपमेंट में. सो देयर वर सम ट्रेड रेगुलेशंस, बहुत सारे ट्रेड रेगुलेशंस हैं, डिफरेंट टाइप्स के पॉइंट्स हैं, वेइंग प्रैक्टिसेस हैं, लेटर ऑन सम कॉमन एक्सेप्टेबल वे एंड द मेजर्स वर डेवलप्ड. ठीक है, बहुत सारे ऐसे डेवलप्ड हुए. सो इंडिजिनस बैंकिंग सिस्टम, इंडिजिनस मीन्स डोमेस्टिक बिल, सो विद द प्रोग्रेस ऑफ द इकोनॉमिक लाइफ फॉलोइंग डेवलपमेंट टुक प्लेस. ठीक है, जैसे इकोनॉमिक लाइफ में प्रोग्रेस हुआ तो ये सारे डेवलपमेंट क्या हुए हुए. सो फर्स्ट वन इज दैट इज मेटल कॉइन्स बिकेम कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज. ओके, जो मेटल कॉइन्स होते थे मेटल के, वो क्या हो गए, एक कॉमन मीडियम एक्सचेंज हो गए, मीडियम ऑफ एक्सचेंज हो गए. सो डॉक्यूमेंट्स सच एज हुंडीज एंड चिट्टी वर यूज फॉर द बाइंग एंड सेलिंग ऑन द क्रेडिट. ओके, उस टाइम क्या था कि हुंडीज एंड चिट्टी क्या थे, एक इंस्ट्रूमेंट्स की तरह हम लोग यूज़ करते थे. जब मनी का इंट्रोडक्शन नहीं हुआ था, वी डोंट नो अबाउट द मनी, इन केस में हुंडीज और चिट्टी का ही क्या करते थे, कोई भी गुड्स और सेल करना है सेलिंग ऑन क्रेडिट पे ही करते थे. ठीक है, तो उस केस में क्या थे, हुंडीज दी जाती थी. हुंडी इन्वॉल्व अ कॉन्ट्रैक्ट, एक हुंडी था वो क्या था, वो कॉन्ट्रैक्ट होता था विच वारंटी द पेमेंट ऑफ मनी. फॉर एग्जांपल, अभी कोई भी दो के बीच में ट्रांजैक्शंस हो रहा है, तो वो एक इंस्ट्रूमेंट, मतलब एक रिटेन इंस्ट्रूमेंट होता था कि वो ये कह देता था कि वो अभी पेमेंट ना करके बाद में पेमेंट करेगा.
सो वो ये क्या देती थी, वो वारंटी देती थी पेमेंट ऑफ मनी होगा एंड इट इंडिकेटेड ऑन एन अनकंडीशनल प्रॉमिस. और ये क्या होता था, एक अनकंडीशनल प्रॉमिस भी होता था, मतलब बिना कोई कंडीशन के प्रॉमिस होता था एंड कुड बी ट्रांसफर्ड थ्रू दी वैलिड नेगोसिएशन, और वो वैलिड नेगोसिएशन के थ्रू ट्रांसफर भी हो जाता था. सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ हुंडीज एज यूज बाई द इंडियन मर्चेंट्स, तो दीज ऑल आर दी असम हुंडीज विच इज़ यूज बाई द इंडियन बिजनेस मैन और दी मर्चेंट. सो धनी योग, सहयोग, फिरमान योग, देखन योग, धनी जोग, फिरमान एंड जोखमी. सो दीज आर दी क्लासिफिकेशन दर्शनी एंड दी मुद्दती. ओके, सो अकॉर्डिंग टू दिस द डिफरेंट काइंड्स ऑफ हुंडीज वर यूज बाई द मर्चेंट्स. ओके, फिर है द डेवलपमेंट ऑफ द इंडिजीनियस बैंकिंग सिस्टम. सो दिस प्लेड अ स्पेशल रोल, ये डेवलपमेंट जो था इंडिजीनियस बैंकिंग सिस्टम का. सो फर्स्ट वन इज पीपल बिगन टू डिपॉजिट प्रीशियस मेटल विथ लैंडिंग इंस्टीट्यूशन एक्टिंग एज बैंकर्स और दी सेट्स. ओके, पीपल क्या थे, स्टार्ट कर दिए थे अपने जो भी प्रीशियस मेटल्स हैं उनको कहाँ पे, बैंकर्स के पास, बैंक के पास और सेट के पास वो डिपॉजिट करते थे. दीज बैंकर्स एंड सेट्स बिकेम एन इंस्ट्रूमेंट फॉर सप्लाइंग मनी फॉर प्रोड्यूसिंग मोर गुड्स. ये जो बैंकर और सेट्स होते थे वो एक इंस्ट्रूमेंट बिकेम एन इंस्ट्रूमेंट हो गए थे मनी को सप्लाई करने के लिए फॉर प्रोड्यूसिंग मोर गुड्स, की वो मोर गुड्स को प्रोड्यूस किया जाए. सो इंडिजिनस बैंक्स प्लेड अ स्पेशल रोल इन लेंडिंग मनी एंड फाइनेंसिंग डोमेस्टिक ट्रेड. इंडिजिनस बैंक्स क्या थे, वो बहुत स्पेशल रोल प्ले किए मनी को लेंड करने के लिए एंड डोमेस्टिक ट्रेड को फाइनेंस करने के लिए. सो एग्रीकल्चर एंड डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स ऑल्सो हेल्प टू जनरेट सरप्लस एंड सेविंग्स फॉर द इन्वेस्टमेंट. एग्रीकल्चर और जो भी एनिमल्स का डोमेस्टिकेशन, जो भी डोमेस्टिक एनिमल्स थे, दे ऑल्सो हेल्प टू जनरेट सरप्लस एंड सेविंग फॉर द इन्वेस्टमेंट. वो भी सरप्लस और सेविंग को एक सेव किए फॉर द फर्दर इन्वेस्टमेंट. सो ड्यू टू फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन पीपल ऑफ इंडिया वर एबल टू रेज 2 or 3 क्रॉप्स इन अ ईयर. मतलब इंडिया की क्या है, ये जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो क्या है कि फेवरेबल होती थी. सो पीपल ऑफ इंडिया, पीपल इंडिया के जो लोग थे वो एबल होते थे कि वो 2 or 3 क्रॉप्स इन अ ईयर वो प्रोड्यूस कर ही लेते थे. सो इन एडिशन टू एग्रीकल्चर बाई रिसोर्टिंग टू वीविंग, डाइंग फैब्रिक्स, मेकिंग क्ले पॉट्स, स्कल्पटिंग, कॉटन इंडस्ट्रीज, मैसोनरी, मैनुफैक्चरिंग, ट्रांसपोर्ट्स, दे वर एबल टू जनरेट सरप्लस फॉर इन्वेस्टमेंट. सो बिहाइंड दी एग्रीकल्चर देर वर ऑल्सो डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टिविटीज विच इज़ डन बाई दी पीपल टू जनरेट दी सरप्लस इन द इकॉनमी. सो डेवलपमेंट ऑफ कारखान्स और दी वर्कशॉप, कारखाना, हियर स्किल्ड आर्टिसंस वर्क एंड कवर्ड रॉ मटेरियल इनटू फिनिश्ड गुड. जो क्या करते थे, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट करते थे. फैमिली बेस्ड अप्रेंटिसशिप सिस्टम वॉज प्रैक्टिस्ड सो दैट देयर आर्ट एंड स्किल्स कुड बी ट्रांसफर टू दी नेक्स्ट जनरेशन. ये जो स्किल्स होती थी वो नेक्स्ट जनरेशन भी क्या होती जाए, ट्रांसफर हो जाए. सो राइज ऑफ द इंटरमीडियरीज. सो राइज ऑफ द इंटरमीडियरीज मीन्स इंटरमीडियरीज प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन प्रमोशन ऑफ ट्रेड. ठीक है, इंटरमीडियरीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे ट्रेड को प्रमोशन करने के लिए, जिसमें सबसे पहला है दैट इज कमीशन एजेंट, ब्रोकर्स, डिस्ट्रीब्यूटर फॉर होल सेलर एंड रिटेल ट्रेड. तो दे हेल्प इन एक्सपैंडिंग ट्रेड एंड ब्रॉड इन टू ह्यूज अमाउंट ऑफ सिल्वर बुलियंस इन टू एशिया एंड द लार्जेस्ट शेयर वॉज इन इंडिया. ठीक है, ये क्या हेल्प किए, एक्सपैंड किए ट्रेड को और ह्यूज अमाउंट सिल्वर बुलियंस लेकर आए, जो एशिया और लार्ज शेयर किस में थे, इंडिया में थे. द इंस्टीट्यूशंस ऑफ द जगत सेट्स दे ऑल्सो प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल ड्यूरिंग द मुगल पीरियड में एंड डेज ऑफ द ईस्ट इंडिया कंपनी. बैंकर्स बिगिन टू एक्ट एज अ एग्जीक्यूटर एंड द ट्रस्टी. जो भी बैंकर्स थे वो क्या थे, एक एग्जीक्यूटर और ट्रस्टी की तरह काम करते थे. दे चार्ज हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन द फॉरेन ट्रेड. वो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट भी चार्ज करते थे फॉरेन ट्रेड पे. नेक्स्ट वन इज दैट इज यस दैट इज द एमरजेंस ऑफ द क्रेडिट ट्रांजेक्शंस एंड द अवेलेबिलिटी ऑफ द लोन्स इन्हांस्ड कॉमर्शियल एक्टिविटी. जो भी क्रेडिट ट्रांजेक्शंस था,
लोन की अवेलेबिलिटी थी, वो भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ को क्या किया, इन्हांस किया. सो इंडिया इंजॉयड अ फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड वेयर एक्सपोर्ट एक्सीडेड द इम्पोर्ट. एक बैलेंस ऑफ ट्रेड इंडिया इंजॉय कर रही थी. बैलेंस ऑफ ट्रेड दैट मीन्स कि इट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द एक्सपोर्ट ऑफ द गुड्स एंड द इम्पोर्ट ऑफ द गुड्स. ठीक है, जो भी एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का डिफरेंस होता है, तो अगर फेवरेबल है दैट मीन्स कि हम एक्सपोर्ट क्या कर रहे हैं, मोर देन द इम्पोर्ट. सो इंडिजिनस बैंकिंग सिस्टम बेनिफिटेड द मैनुफैक्चरर्स, ट्रेडर, मर्चेंट्स, एडिशनल कैपिटल फंड्स फॉर द एक्सपेंशन एंड द ग्रोथ. सो ये क्या किया, मैनुफैक्चरर्स को, ट्रेडर्स को, जो डिफरेंट मर्चेंट्स थे उनको क्या किया, एडिशनल फंड प्रोवाइड किया, जैसे वो अपने बिजनेस को एक्सपैंड और ग्रोथ कर सके. सो लेटर ऑन कमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल बैंक ऑल्सो प्रोवाइडेड बोथ शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म लोन. फिर बाद में जो डिफरेंट इंडस्ट्रियल बैंक और कमर्शियल बैंक्स थे, वो भी क्या कर रहे थे, शॉर्ट टर्म एज वेल एज लॉन्ग रन लोन्स प्रोवाइड कर रहे थे. सो आफ्टर दैट देर आर ऑल्सो सम ट्रांसपोर्टेशन थ्रू द रेलवेज और द वाटरवेज, लैंड के थ्रू, ये सारे के थ्रू भी क्या था कि डिफरेंट विद इन द कंट्री और आउटसाइड द कंट्री क्या हो रहा था, ट्रांजेक्शन्स हो रहा था. ठीक है, अब ये देखते हैं, दैट इज़ मेक इन इंडिया. यू हैव ऑल्सो हर्ड द वर्ड आफ्टर द जब आपके हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया था, ये इंट्रोड्यूस किया था. मेक इन इंडिया इज़ एन इनिशिएटिव, इट इज़ द इनिशिएटिव लॉन्च बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ने लॉन्च किया था कब, ऑन द 25th September 2014 को इंट्रोड्यूस किया था टू इंकरेज नेशनल एज वेल एज मल्टी नेशनल कंपनीज टू मैनुफैक्चर देयर प्रोडक्ट इन इंडिया. इसके लिए बेसिकली कि जो नेशंस के मैनुफैक्चरर हैं एज वेल एज जो इंटरनेशनल मैनुफैक्चरर हैं, वो क्या हों, इनकरेज हों कि इंडिया में वो प्रोड्यूस करें. सो द मेजर ऑब्जेक्टिव ऑफ द मेक इन इंडिया इनिशिएटिव आर जी जॉब क्रिएशन, कि क्या हो, जॉब का क्रिएशन हो और स्किल इन्हांस्ड हो, मतलब जो भी स्किल है वो भी इन्हांस्ड हो इन द 25 सेक्टर. ठीक है, जो भी 25 सेक्टर है इकोनॉमी के, तो जिसमें क्या क्या है, दैट इज फर्स्ट वन इज सी ऑटोमोबाइल, सेकेंड वन इज ऑटोमोबाइल कॉम्पोनेंट्स, थर्ड इज एविएशन, फोर्थ वन इज़ बायोटेक्नोलॉजी, केमिकल्स, कंस्ट्रक्शंस, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिकल मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, फूड प्रोसेसिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड बिजनेस प्रोसेस मैनेजमेंट, लेदर, मीडिया एंड एंटरटेनमेंट, माइनिंग, ऑयल एंड गैस, फार्मास्यूटिकल्स, पोर्ट एंड शिपिंग, रेलवे, रिन्यूएबल एनर्जी, रोड एंड हाईवेज, स्पेस एंड एस्ट्रोनॉमी, टेक्सटाइल एंड गारमेंट्स, थर्मल पावर, टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी एंड वेलनेस. सो दीज ऑल आर दी सम सेक्टर्स ऑन विच मेक इन इंडिया इज प्रमोटेड. सो आफ्टर डैट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टॉपिक ऑफ दिस फर्स्ट चैप्टर आफ्टर द हिस्ट्री. द टॉपिक इज बिजनेस. सो हियर वी आर डिस्कसिंग अबाउट दी हियर वी आर स्टडिंग अबाउट द बिजनेस स्टडीज़, मतलब स्टडी ऑफ बिजनेस इज नोन एज बिजनेस स्टडीज़, कि हम लोग बिजनेस की स्टडी कर रहे हैं कि कैसे बिजनेस को हम लोग, कोई भी एनी इंडिविजुअल और द पर्सन और द बिजनेस मैन, हाउ दे परफॉर्म और हाउ दे आर इंगेज इन द बिजनेस एक्टिविटीज. सो ऑल ह्यूमन बींग्स वेर एवर दे आर, जो सारे ह्यूमन बींग्स हैं वो जहाँ भी हैं, आर रिक्वायर्ड टू परफॉर्म सम और अदर एक्टिविटी टू सेटिस्फाई देयर नीड्स. ठीक है, जो भी ह्यूमन बींग्स हैं वो जहाँ भी हैं, दे आर रिक्वायर्ड टू परफॉर्म सम और अदर एक्टिविटी. वो अब कुछ एक्टिविटी को क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं टू सेटिस्फाई देयर नीड्स, अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए. सो दे परस्यू डिफरेंट ऑक्यूपेशन टू अर्न अ लाइवलीहुड. वो डिफरेंट ऑक्यूपेशन करते हैं अपनी लाइवलीहुड के लिए एंड टू गेट सम साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन, और उनको कुछ साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन भी मिले. सो एक्टिविटीज विच बींग अंडरटेक आर नोन एज ह्यूमन एक्टिविटीज. जो भी एक्टिविटी उसमें की जाती है उसको हम लोग ह्यूमन एक्टिविटीज़ बोलते हैं. एंड सम ऑफ दीज एक्टिविटीज़ आर अंडरटेकन टू अर्न मनी. उसमें कुछ एक्टिविटी ऐसी होती है जो अर्न मनी को अर्न करने के लिए होती है, बट अदर्स आर परफॉर्म टू डिराइव पर्सनल सेटिस्फेक्शन. और कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो
पर्सनल पर्सन को क्या करती हैं, सैटिस्फाई करती हैं. सो ऑन एग्जामिनेशन ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज, जो भी ह्यूमन एक्टिविटीज हैं, वन कैन फाइंड सम वन कैन फाइंड सम दीज एक्टिविटीज प्रोड्यूस डायरेक्ट इकोनॉमिक एंड बेनिफिट. उसी में से कुछ एक्टिविटीज वैसी होती हैं जो डायरेक्टली इकोनॉमिक बेनिफिट प्रोवाइड करती हैं. वर्किंग इन अ ऑफिस, रनिंग अ शॉप, प्रैक्टिसिंग एज अ डॉक्टर, वाइल अदर डू नॉट प्रोड्यूस डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट. कुछ ऐसी एक्टिविटी होती हैं जो इकोनॉमिकली बेनिफिट प्रोवाइड करती है, इन विच वी गेट समथिंग, हमें कुछ ना कुछ अर्निंग होती है. और कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जो इकोनॉमिक बेनिफिट हमें प्रोवाइड नहीं कर सकती करती, कहीं ना कहीं सोशल बेनिफिट्स प्रोवाइड करती हैं. जैसे सोशल वेलफेयर हो गया, किसी की हेल्प करना, एंड कुकिंग, प्लेइंग, गोइंग टू स्कूल, गोइंग टू टेम्पल. सो दिस इज़ ओनली फॉर दी पर्सनल मोटिव. सोशल मोटिव भी होता है लोगों का, पर्सनल मोटिव भी होता है, बट इकोनॉमिक मोटिव होने का मतलब है कि कहीं ना कहीं दे आर अर्निंग समथिंग, राइट. सो नेक्स्ट टॉपिक इज दैट इज टाइप्स ऑफ द ह्यूमन एक्टिविटीज. सो व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द ह्यूमन एक्टिविटीज, की टाइप क्या हैं. सो ह्यूमन एक्टिविटीज कैन बी क्लासिफाइड इन टू टू कैटेगरीज. जो भी ह्यूमन एक्टिविटीज है उसको हम लोग टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, दैट इज इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड द नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. ठीक है, जो भी ह्यूमन एक्टिविटी कर रहा है उसको टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज और दी नॉन ह्यूमन एक्टिविटीज. सो फर्स्टली सॉरी टाइप्स ऑफ द ह्यूमन एक्टिविटीज इन डिवाइडेड इनटू टू, दैट इज इकोनॉमिक एक्टिविटीज एंड दी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज. पार्डन, सो फर्स्ट वन इज व्हाट इज इकोनॉमिक एक्टिविटीज. सो activities which are undertaken by people with the object of the earning money are known as economic activities. Wo sari activities jo it is done by the people with the object of the earning money, unka objective kya hota hai, money ko earn karna. So these activities are concerned with the production, exchange, distribution of the goods and services. ab un sari activities mein kya kya aata hai, production karna, एक्सचेंज करना और गुड्स एंड सर्विसेज को डिस्ट्रीब्यूट करना. ठीक है, ये सारी एक्टिविटीज़ उसमें इंक्लूड होती हैं. सो द पर्पस ऑफ द इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ शुड बी एक्सपेक्टेशन ऑफ द मनी इनकम विच इज़ यूज फॉर द फर्दर क्रिएशन ऑफ द वेल्थ और असेट्स. ठीक है, जो भी पर्पस होता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का वो क्या होता है, शुड बी एक्सपेक्टेशन ऑफ द मनी इनकम, जिससे क्या हो, मनी इनकम का एक्सपेक्टेशन हो एंड मनी इनकम बढ़े, विच इज़ यूज फॉर द फर्दर क्रिएशन ऑफ वेल्थ और असेट्स. जो किसके लिए यूज़ हो, फर्दर कोई भी क्रिएशन हम लोग कर रहे हैं वेल्थ और असेट्स का, उसके लिए क्या होता है, वो यूज़ होता है. ठीक है, सो हियर द सम एग्जाम्पल्स ऑफ द इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के एग्जाम्पल हैं, दैट इज प्रोडक्शन ऑफ अ गुड्स इन अ फैक्ट्री. ठीक है, गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा है फैक्ट्री में. ठीक है, distribution of the goods by the wholesaler or the retailers. So distribution of the goods by a wholesaler or the retailer, working in a factory, factory mein work kar rahe hain, practicing as a doctor, doctor ki tarah practice karna, lawyer, working as a teacher in a school. So ye sari kya economic activities hain, because in return we are getting something. Next one is that is types of the economic activities. So what are the different types of the economic activities? So it is divided into three categories. इसको three category में divide किया जाता है, that is business, profession and the employment. So these all are the three activities or the categorization of the economic activity. So firstly we will deal with the what is business. So business refers to the those activities which are connected with the production, purchase, sale or distribution of the goods or services with the main objective of the earning profit. जिसका main objective क्या होता है, profit earn करना. ठीक है, so business में वो सारी economic activities आती हैं जो connected होती हैं किससे, production करना, purchase करना, सेल और डिस्ट्रीब्यूशन करना गुड्स एंड सर्विसेज का. इनका मेन ऑब्जेक्टिव होता है डैट इज़ अर्निंग प्रॉफिट, जिसमें सारे क्या क्या आ जाते हैं, फिशिंग, माइनिंग, फार्मिंग, मैन्युफैक्चरिंग, होल सेल्स एक्सेट्रा.
नेक्स्ट वन इज दैट इज प्रोफेशन. सो प्रोफेशन रेफर्स टू द एक्टिविटीज. यस प्रोफेशन रेफर्स टू द एक्टिविटीज विच रिक्वायर स्पेशल नॉलेज एंड स्किल टू बी अप्लाइड बाय एन इंडिविजुअल इन हिज वर्क टू अर्न अ लिविंग. ठीक है, प्रोफेशन में वो सारी एक्टिविटीज़ आती हैं जिसके लिए किसी भी इंडिविजुअल के पास स्पेशल नॉलेज होनी चाहिए और स्किल होनी चाहिए एंड हिज वर्क इन हिज वर्क टू अर्न अ लिविंग, कि उसके वर्क में. सो दीज एक्टिविटीज़ आर सब्जेक्ट टू गाइडलाइन और द कोड ऑफ कंडक्ट. सो ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये क्या है, गाइडलाइंस होती हैं और कोड ऑफ कंडक्ट होती हैं विच इज़ लेट डाउन बाई दी प्रोफेशनल बॉडीज. जो प्रोफेशनल बॉडीज़ होती हैं वो सारा डिटरमिन करती हैं. फॉर सो दीज आर द पीपल हु आर इंगेज इन द प्रोफेशन आर नोन एज प्रोफेशनल. जो भी पीपल इंगेज हैं प्रोफेशन में उसको बोलते हैं प्रोफेशनल. सो फॉर एग्जाम्पल लॉयर आर प्रोफेशनल. लॉयर क्या है, वो प्रोफेशनल है, इंगेज इन द लीगल प्रोफेशन, वो लीगल प्रोफेशन में इंगेज हैं विच इज़ गवर्न बाई दी बार काउंसिल ऑफ इंडिया. जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया उसको गवर्न करती है. फिर डॉक्टर्स आर प्रोफेशनल्स. डॉक्टर प्रोफेशनल्स हैं हु आर इन द मेडिकल प्रोफेशन, जो मेडिकल प्रोफेशन में हैं एंड आर गवर्न बाई दी मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया. तो इसके लिए क्या है, एक स्पेशल नॉलेज चाहिए, कोई स्पेशल डिग्री चाहिए. नेक्स्ट वन इज दैट इज एम्प्लॉयमेंट. सो एम्प्लॉयमेंट रेफर्स टू एन एक्टिविटी इन विच इंडिविजुअल वर्क रेगुलरली फॉर अनदर पर्सन एंड गेट रिमनरेटेड इन रिटर्न. ठीक है, एम्प्लॉयमेंट वो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें इंडिविजुअल वर्क करता है रेगुलरली किसी और पर्सन के लिए एंड गेट रिमनरेटेड इन रिटर्न, और उसको रिटर्न में इनकम होती है. सो दोज हु आर एम्प्लॉयड बाई दी अदर्स आर नोन एज एम्प्लॉयज. जो भी किसी और के थ्रू एम्प्लॉयड होते हैं उसको बोलते हैं एम्प्लॉयज. द पर्सन हु आर इंगेज अदर टू वर्क रेगुलरली फॉर देम नोन एज एम्प्लॉयज. और जो पर्सन एम्प्लॉयज़ को काम दे रहा है, जो काम देता है उसको बोलते हैं एम्प्लॉयर्स. सो द रिमनरेशन पेड बाय द एम्प्लॉयर्स टू एम्प्लॉयज नोन एज सैलरी और द वेज. जो भी रिमनरेशन पेड कर रहा है एम्प्लॉयर किसको, एम्प्लॉई को, उसको बोलते हैं सैलरी और वेजेस. सो देर आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ द एम्प्लॉयमेंट दैट इज वर्किंग इन अ ऑफिस, बैंक्स, इंश्योरेंस, शॉप्स, मैनेजर, क्लर्क, प्यून, सेल्समैन एक्सेट्रा. सो दीज ऑल आर दी एग्जाम्पल्स ऑफ दी एम्प्लॉयमेंट. सो द नेक्स्ट इज डिस्टिंक्शन बिटवीन बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. सो द बेसिस वी विल डिस्कस दीज डिफरेंस अलॉन्ग विद द बेसिस ऑफ डिस्टिंक्शन. सो फर्स्ट वन इज दैट इज कमेंसमेंट. So when we talk about the commencement, so business may commence with the decision of the entrepreneur. Okay? कि जो भी business है वो entrepreneur, जो भी businessman है उसके decision से ही start हो सकता है. In case of profession, so profession may commence on the completion of a degree कोर्स एंड बाय गेटिंग अप सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस. और प्रोफेशन क्या है, वो क्या स्टार्ट होगा, जब भी जो डिग्री हम लोग ले रहे हैं, जो भी डिग्री है वो कंप्लीट हो जाएगी या सर्टिफिकेट उसे प्रैक्टिस का मिल जाएगा उसके बाद. एम्प्लॉयमेंट में जब बात करते हैं तो एम्प्लॉयमेंट कमेंसेस ऑन अ ज्वाइनिंग ड्यूटी बाय एंटरिंग इनटू अ सर्विस एग्रीमेंट. जो भी सर्विस के एग्रीमेंट में जिस दिन एंट्री कर जाएंगे वो क्या हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट हो जाएगा. फिर बात करते हैं डैट इज़ क्वालिफिकेशन. सो इन द केस ऑफ बिजनेस नो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड बिफोर स्टार्टिंग बिजनेस. कि कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन की हमें ज़रूरत नहीं है. इन द केस ऑफ प्रोफेशन प्रेस्क्राइब एंड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग रिक्वायर्ड. प्रेस्क्राइब एंड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन ट्रेनिंग उसके लिए हमें ज़रूरत है, कोई भी ट्रेनिंग और क्वालिफिकेशन इज़ नीडेड. एम्प्लॉयमेंट में क्या है, इट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द जॉब. की जॉब कैसा है उस पर पूरा डिपेंड करता है. थर्ड वन इज दैट इज इन्वेस्टमेंट. सो इन्वेस्टमेंट की जब बात करते हैं तो कैपिटल रिक्वायरमेंट डिपेंड्स ऑन द स्केल ऑफ द बिजनेस. जो कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो डिपेंड किस पे करता है, स्केल ऑफ द बिजनेस का स्केल कैसा है. एंड लिमिटेड कैपिटल इन द केस ऑफ प्रोफेशन
लिमिटेड कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज़ रिक्वायर्ड, कैपिटल बहुत कम चाहिए एंड नो कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज़ रिक्वायर्ड, कोई भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। इन द केस ऑफ रिस्क इन बिजनेस देयर इज़ ऑलवेज रिस्क एंड अनसर्टेनिटी, बिजनेस में क्या होता है हमेशा रिस्क और अनसर्टेनिटी होता है। प्रोफेशन में बहुत लिटिल रिस्क होता है और एम्प्लॉयमेंट में देयर इज़ नो रिस्क इन्वॉल्व। ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट की बात करते हैं तो ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट इज पॉसिबल विद सम फॉर्मेलिटीज़, ठीक है, कुछ फॉर्मेलिटीज़ के साथ क्या है ट्रांसफ़र इंटरेस्ट का हो सकता है, नॉट पॉसिबल टू द ट्रांसफ़र ऑफ सर्विस कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, इसमें कॉन्ट्रैक्ट में हम लोग नहीं कर सकते। मेन ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो मेन ऑब्जेक्टिव जो बिजनेस का होता है वो अर्न प्रॉफिट, जब बात करते हैं हम लोग प्रोफेशन की तो प्रोवाइड दिस सर्विस, एंड मेन ऑब्जेक्टिव एम्प्लॉयमेंट का क्या होता है अर्न इनकम बाई इन द फॉर्म ऑफ सैलरी बाई सेटिस्फाइंग द एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर्स को सेटिस्फाई करके। कोड ऑफ कंडक्ट, देर इज़ नो प्रिस्क्राइब कोड ऑफ कंडक्ट फॉर द बिजनेस, बिजनेस के लिए कोई भी कोड ऑफ कंडक्ट रूल्स रेगुलेशन नहीं होते हैं। प्रोफेशन में क्या होते हैं कोड ऑफ कंडक्ट प्रिस्क्राइब्ड होते हैं, वो जो भी प्रोफेशनल है वो बताता है। और टर्म्स एंड कंडीशन बेसिकली एम्प्लॉयमेंट में क्या होते हैं एप्लीकेबल होते हैं। नेक्स्ट वन इज़ दैट इज़ नेचर ऑफ वर्क इन्वॉल्व, तो जो भी वर्क बिजनेस में उसमें क्या है प्रोडक्शन करते हैं, परचेज करते हैं, सेल करते हैं और एक्सचेंज करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का। वही बात होती है अगर प्रोफेशन की तो इसमें क्या करते हैं रेंडरिंग ऑफ पर्सनलाइज्ड सर्विस ऑफ द स्पेशलाइज्ड नेचर, डिफरेंट टाइप की सर्विस को हम लोग क्या करते हैं प्रोवाइड रेंडरिंग करते हैं। सो इट इन्वॉल्व परफॉर्मिंग द वर्क एज असाइंड बाय द एम्प्लॉयर, इसमें वो सारे वर्क होते हैं जो एम्प्लॉयर के थ्रू असाइंड होते हैं। रिवॉर्ड इन द केस ऑफ बिजनेस, रिवॉर्ड फॉर बिजनेस इज कॉल्ड प्रॉफिट, जो भी बिजनेस का रिवॉर्ड है उसको प्रॉफिट बोलते हैं। प्रोफेशन में क्या बोलते हैं उसको फीस बोलते हैं, क्योंकि कोई भी लॉयर है या कोई भी डॉक्टर है तो इन रिटर्न वो क्या लेता है फीस लेता है। एंड रिवॉर्ड फॉर एम्प्लॉयमेंट क्या होता है सैलरी और वेज।